નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ સાતની જે નવી સ્વ અધ્યન પોથી આવી ચૂકી છે તેમના ભાગ નંબર ચારના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર એક બેટી તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું तो जो अपने अमनो सारांश आपेलो है जो ते जो प्रश्न नंबर एक सही विकल्प के सामने चौरस बॉक्स में खराक का निशान कीजिए नंबर एक दूसरों का सहारा बनने के लिए बेटी क्या करेगी अपना विकास करेगी नंबर बे अपने पाव चलकर बेटी क्या करेगी दुनिया को देखेगी नंबर तरह तितली बनकर बेटी क्या करेगी हवा को चूमेगी नंबर चार तारा बनने का मतलब क्या होता है श्रेष्ठ बनना नंबर हवा को चुमने का अर्थ है मंजिल को पाना नंबर अपने गांव चलने का अर्थ है आत्मनिर्भर काव्य में कुसुम के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त किया गया है फूल नंबर आठ विलोम शब्द की गलत जोड़ है फूल कुसुम नंबर नौ आकाश के लिए काव्य में कौन सा शब्द का प्रयोग किया गया है गगन વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણથી આઠની જે નવી સ્વા અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે બે હજાર ચોવીસ પચીસ જેવા બધા જ ભાગના તમામ વિષયના સોલ્યુશનની તમે પીડીએફ અને બુક મેળવી શકો છો બુક મેળવવા માટે આ કોન્ટેક નંબર ઉપર કોન્ટેક કરી શકો છો અને પીડીએફ આપણી એપ્લિકેશન ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પરથી મેળવી શકો છો પ્રશ્ન બે એ निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक बेटी सहारा बनने के लिए क्या करेगी बेटी सहारा बनने के लिए पढ़ लिख कर आगे बढ़ेगी वह अपने पैरों पर खड़ी होगी इस तरह सहारा बनने के पहले बेटी अपने को सहारा देने लायक बनाएगी नंबर बी बे, बेटी धरती पर उजियारा कैसे करेगी जिस पर आकाश में चांद चमकता है उसी तरह बेटी धरती पर चमकेगी और चारों ओर अपना प्रकाश फैलाएगी चारों ओर बेटी का यश फैलेगा इस तरह बेटी धरती पर उजियारा करेगी नंबर त्रो बेटी दुनिया को कैसे समझाना चाहती है बेटी मेहनत कर पढ़ाई करेगी और अपनी बुद्धि का विकास करेगी वह लोगों के कार्यों और व्यवहारों को देखेगी इस तरह बेटी दुनिया को समझना चाहती है नंबर चार बेटी फूल जैसी सुंदर बनकर क्या करना चाहती है जिस तरह बाग में सुंदर फूल खिलते हैं उसी तरह बेटी दुनिया रूपी बगीचे में खिलेगी और अपने कार्यों से जीवन में सुगंध फैलाना चाहती है नंबर पाँच बेटी क्या क्या बनने की अभिलाषा करती है बेटी तारा बनना चाहती है बेटी चांद बनकर चमकना चाहती है सुंदर फूल बनना चाहती है और तिली बनकर हवा में उड़ना चाहती है प्रश्न बेबी निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सोचकर लिखिए नंबर एक आप पढ़ना लिखना क्यों चाहते हैं तो तेमनों जवाब अलो नंबर आत्मनिर्भर बनने के लिए आप क्या करेंगे नंबर त्रा आप बड़े होकर अपने परिवार की उन्नति के लिए क्या क्या करेंगे नंबर चार बेटी की तरह आप किसी की किसी का सहारा बनने के लिए क्या करेंगे नंबर पांच आप अपनी मंजिल पाने के लिए क्या क्या करेंगे नंबर छह आप इस कविता के लिए एक मजेदार शीर्षक सुझाइए साथ में यह भी बताइए कि आपने ये शीर्षक क्यों रखा नंबर सात इस कविता की कौन सी पंक्ति आपको सबसे अच्छी लगी क्यों तो तेमन झपन ही आप प्रश्न नंबर तर निम्नलिखित शब्दों को उदाहरण के अनुसार उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए जो यह यहाँ पर लिखा नंबर एक में कसरत शारीरिक करने स्वास्थ्य चाहिए के लिए शारीरिक स्वास्थ्य के लिए कसरत करनी चाहिए त्यार पछी बीजू वाक्य आप बन से लड़का बाजार से अच्छी तरह तरकारी लाया त्यार पछी तीजू वाक्य बन किसी भी जानवर को मारना अनुचित है चौथु वाक्य तितली का रूप रंग बड़ा मनोहर होता है वाक्य बन से बाजार में लाल फूल मिलते हैं चट्ट वाक्य वेदांत पढ़ने में काफी तेज है सातवां वाक्य बन से विविधता में एकता भारत की विशिष्टता है प्रश्न नंबर चार उदाहरण के अनुसार विलोम शब्द का वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक सुंदर कुरूप गुलाब का फूल सुंदर है वह लड़की बहुत कुरूप थी नंबर बे मेहनती आलसी किसान बहुत मेहनती था सेठ ने आलसी नौकर को नौकरी से निकाल दिया नंबर त्रन शीर पैर महेश ने सिर पे टोपी पहनी थी हाथी के पैर तले चिटियाँ दब गई नंबर चार मित्र शत्रु अच्छे मित्र हमें सही राह दिखाते हैं मूर्ख मित्र से बुद्धिमान शत्रु अच्छा नंबर पाँच उजाला अंधेरा सूरज उगने से धरती पर उजाला हुआ बिजली चले जाने से अंधेरा छा गया नंबर सुलभ दुर्लभ शिक्षा का सभी के लिए सुलभ होना अति आवश्यक है पहाड़ी क्षेत्र में वाहन मिलना दुर्लभ है नंबर सात असली व्यापारी ने बच्चों को नकली सामान दे दिया असल जिंदगी में रिश्ते परफेक्ट नहीं होते नंबर भलाई बुराई संत सबके साथ भलाई करते हैं दुष्टों को दूसरों की बुराई करने में मजा आता है नंबर नौ भीतर बाहर कमरे के भीतर दो बच्चे थे दरवाजे के बाहर कुत्ता बैठा था दस पाना खोना सफलता पाना सबको अच्छा लगता है कभी कभी जो अच्छा लगता है उसी को खोना पड़ता है प्रश्न पाँच दिए गए वाक्यों का वचन परिवर्तन कीजिए नंबर एक मुझे किताब चाहिए मुझे किताबें चाहिए नंबर बे लड़कियों की आंखें सुंदर है लड़की की आंख सुंदर है नंबर त्र मैं कोई वस्तु खरीदना नहीं चाहता हूँ हम कोई वस्तु खरीदना नहीं चाहते हैं नंबर चार आप बाजार से अच्छी गुड़िया लाई है आप बाज़ार से अच्छी गुड़िया लाए हैं नंबर पाँच रात को तारा निकलता है रात को तारा निकलते हैं नंबर छ हमारे पास फूलों की टोकरी है हमारे पास फूल की टोकरी है सात वह घूमने जा रहा है वे घूमने जा रहे हैं प्रश्न पाँच ब उदाहरण के अनुसार वचन परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक कुत्ता कुत्ते कुत्ता भोग रहा है कुत्ते भोग रहे हैं नंबर बी वधु वधुए मंडप में वधु बेटी है सभी वधुए एक साथ मंदिर गई नंबर तीन रात राते रात को चोर आए थे सुरेश कई रातों से सोया नहीं नंबर चार माता माताए आर्य की माता ने कहानी सुनाई सभी माता को मेरा प्रणाम नंबर पाँच चिटी चिटिया रमेश को चिटी ने काट लिया मिठाई पर चिटियाँ चल रही थी स्त्री स्त्रिया मकान के कोने में स्त्री बैठी थी बाजार में बहुत सारी स्त्रियाँ थीं પ્રશ્ન છ અનિમ્નિખિત ગુણ વાચક વિશેષણ છાંટ કરેપ ચાહી લાલ નંબર ત્રણ રાણ જ્ઞાની થા જ્ઞાની નંબર ચાર ગુજરાત સમાચાર દૈનિક અખબાર હૈ દૈનિક નંબર પાંચ ફૂલ સુગંધિત હૈ સુગંધિત छ यह मद्रासी वानगी है मद्रासी नंबर सात वह आदमी लंबा है लंबा नंबर आठ यह चिकना पदार्थ है चिकना नंबर नौ नीम का दातुन कड़वा है कड़वा नंबर दस पूर्वी दिशा से हवा चल रही है पूर्वी अगियार आप कमजोर लग रहे हैं कमजोर પ્રશ્ન છ બ નિમ્નલિખિત વિશેષણો કા નિશ્ચિત ઓર અનિશ્ચિત સંખ્યાવાચક વિશેષણ મેજ જોઈ શકો છો સંખ્યાવાચક વિશેષણ અનિશ્ચિત સંખ્યાવાચક વિશેષણ તો નિશ્ચિત નવ આધા સબ ચોથા ડેઢરા દુગુન તીનો જ્યાદા થોડા કંઈ કતિપય પ્રશ્ન निम्नलिखित विशेषणों का गुणवाचक विशेषण निश्चित संख्यावाचक विशेषण और अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण में वर्गीकरण करके वाक्य प्रयोग कीजिए नंबर गुणवाचक विशेषण चतुर वाक्य प्रयोग आर्य चतुर बालक है से बहुत मीठा होता है बीजू निश्चित संख्यावाचक विशेषण ढाई दोनों आज ढाई लीटर दूध चाय हम दोनों सिनेमा गए अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कुछ थोड़ा सा कुछ लोग लड़कों ने पर्यावरण बचाने का बीड़ा उठाया है महेश ने थोड़ा सा दूध पिया प्रश्न सात नीचे दिए गए शब्दों के पहले और बाद में आने वाले शब्द शब्दकोश में से ढूंढकर लिखिए आधार सहारा सहायक पृथ्वी धरती सूरज संसार दुनिया जगत आकाश गगन नभ प्रकाश उजियारा उजाला प्रश्न सात शब्दकोश के आधार पर सही विकल्प चुनकर एक शब्दकोश के क्रम में प्रथम आने वाला शब्द चुनिए जंग नंबर शब्द के बाद तुरंत आने वाला शब्द क्षमा नंबर ज्ञान शब्द के पहले आने वाला शब्द जंगल नंबर चार शब्दकोश के क्रम मुताबिक सही जोड़ है आंगन कराज काराज

પ્રશ્ન આઠ બ નિમ્નલિખિત ભાવાર્થવાળી કાવ્ય પંક્તિયા લીખીએ જે તમે જોઈ શકો છો અહીં ત્યાર પછી પ્રશ્ન નવ અપની રાઈ દીજે બેટા કે જન્મ પર જો ખુશી કા માહોલ હોતા હૈ વેસા માહોલ બેટી કે જન્મ પર હોતા હૈયા નહીં કયો તો તેમનો જવાબ અહીં આપેલ છે જે તમે જોઈ શકો છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિશેની નવી સ્વ અધ્યયન પોથી સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે